हेलो दोस्तों, मैं खड़ा हूँ यहाँ पर हेवन एयर की दुकान पर, जहाँ पर काफी अच्छे अच्छे एसी मिलते हैं। और यहाँ पे आज कहीं माल जा रहा है, आओ इनसे मालूम करते हैं ये माल कहाँ पर जा रहा है। भाई ये मित्सुबिशी के 2.2 टीआर के एसी हैं, R32 के। हैदराबाद के लिए रेडी हुए हैं, हैदराबाद जा रहे हैं, जिसमें हम 1 साल की वारंटी दे रहे हैं, कंप्रेसर की और 1 महीने की पूरे एसी की। और हमारे पास सभी प्रकार के एसी मिल जाते हैं, LG, सैमसंग, वोल्टास, वीडियोकॉन, हिटाची, वर्लपूल, गोदरेज, पैनासोनिक, ओजर्नल, मित्सुबिशी, डाइकिन सब। तो सभी लोगों को मैं बताना चाहता हूँ, हमारे पास सभी तरीके के एसी मिलते हैं, डक्टेबल भी मिलते हैं, कैसेट एसी भी मिलते हैं, टावर एसी भी मिलते हैं। जिस भाई को भी एयर कंडीशन की किसी भी तरीके की रिक्वायरमेंट है वो हमें मैसेज करें।